ये है स्लाइम जिसे आज मैं बम से उड़ाने वाला हूँ, क्योंकि आज तक यूट्यूब पे स्लाइम के साथ ऐसा किसी ने नहीं किया। तो इस अमेजिंग चीज को मेरे को करना पड़ेगा। तो ये है खतरनाक बम और ये है स्लाइम, इन दोनों को मिलाकर बन चुका है अपना स्लाइम वाला खतरनाक बम। अब मजा आएगा ना। लेकिन फोड़ने से पहले प्रोटेक्शन जरूरी है। एंड अब थी बारी से फोड़ने की। स्लाइम की तो फट गई।